الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن شيئا فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا قابل قدر صدر اجلاس علماء اکرام سامعین نظام عزیز بچوں اور خواتین اسلام اللہ رب العالمین کے فضل و کرم اور اس کی مہربانی سے ہم لوگ دین کی ضروری باتیں سننے کے لیے ہم لوگ یہاں جمع ہوئے ہیں بالخصوص پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مختلف حیثیتیں بہت ہی مختصر وقت میں آپ لوگوں کے سامنے بیان کی جائیں گے ہر تقریر میں ہر خطاب میں ہمارے لیے کچھ نہ کچھ درس ہوگا کچھ نہ کچھ سبق ہوگا اور ہمیں اس نیت ہی سے ایسے پروگرام میں شرکت کرنی ہے کہ ہمیں کچھ سیکھنا ہے اور اس پر عمل کرنا ہے بیٹھنا اٹھنا سننا مقصد نہیں ہے سننا اس پر عمل کرنا زندگی میں اسے لانا جہاں جہاں اس کی ضرورت ہے اسے لاگو کرنا نافذ کرنا یہی اصل مقصد ہے حاضرین گرامی جیسا کہ آپ نے سنا میرا جو موضوع سخن ہے وہ ہے پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت شوہر آپ صلی اللہ علیہ وسلم شوہر تھے اور شوہر کی حیثیت سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ازواج مطہرات کے ساتھ پاک باز بیویوں کے ساتھ کیا سلوک کرتے تھے کس طرح ان کے ساتھ رہتے تھے ان کے کس طرح حقوق ادا کرتے تھے ان کے جذبات کا کس طرح خیال کیا کرتے تھے انشاءاللہ میں مختصر وقت میں کچھ باتیں آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں گا ہم میں سے جو بھی شوہر ہیں ان کے لیے ضروری ہے بشمول میں سب سے پہلے میں اپنے آپ کو خطاب کرتا ہوں باقی سارے شوہروں کو کہ ان باتوں کو سنیں دیکھیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شوہر کی حیثیت سے اپنے ازواج کے ساتھ کیا سلوک کیا کرتے تھے اور ان چیزوں کو اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کریں آج ہمارے اندر شوہر اور بیوی کے تعلق سے ایک عجیب نقطہ نظر پایا جاتا ہے لطیفے بنتے ہیں جوکس بنتے ہیں بیوی کے درجہ کو گرایا جاتا ہے ایک عجیب ہی تعلق ان کے اندر پیدا کیا جاتا ہے یہ ساری باتیں انتہائی غلط ہیں بیوی کوئی نوکر نہیں بن کر آئی ہے یا کوئی ایسی ویسی نہیں ہے شریعت نے بیوی کو بڑا درجہ اور مقام دیا ہے قرآن مجید کے اندر اللہ رب العالمین نے مختلف جگہوں میں بیویوں کے ساتھ حسن سلوک کا عورتوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا حکم دیا میں نے جو آیت پڑھی ہے اس آیت کے اندر بھی اللہ رب العالمین نے اسی بات کی طرف اشارہ فرمایا وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ کہ بیویوں کے ساتھ اچھی طرح سے رہائش رکھو ان کے ساتھ بہترین انداز میں معروف بہترین انداز میں ان کے ساتھ رہا کرو اللہ رب العالمین نے آگے فرمایا اگر تمہاری بیویوں کے اندر کوئی ایسی بات تمہیں نظر آ جائے جو تمہیں ناپسند ہو تو تم صبر کرو اللہ رب العالمین اسی ناپسند کے اندر سے تمہارے لیے بہت خیر کثیر بہت زیادہ بھلائیاں اللہ نکال دے گا
तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बीवियों के साथ बेहतरीन सलूक का हुक्म दिया है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, हम में से हर एक शौहर को सुनने की ज़रूरत है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, खियारुकुम खियारुकुम लिनिसाई, कि तुम में सबसे बेहतर वो शख्स है जो अपनी बीवी के पास सबसे बेहतर है। और एक रिवायत में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि खैरुकुम खैरुकुम लिअहली व अना खैरुकुम लिअहली, कि तुम में सबसे अच्छा शख्स वो है जो अपनी बीवी और अपने घर वालों के पास अच्छा है। और याद रखो मुसलमानों कि सिर्फ मैं बात नहीं बताता हूँ, मैं अपनी बीवियों के लिए अपने घर वालों के लिए सबसे बेहतर हूँ। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मिसाल भी दिया करते थे। अल्लाहु अकबर। तो दोस्तों, हमारा जो अंदाज है बीवियों के ताल्लुक से, घर में आते हैं तो हम शेर बन जाते हैं, सारी बातें बीवियों ही को सुना देते हैं, सारे तान और तशनी की सारी चीज़ें बीवियों पर थोपते हैं, और जिस तरह मूड दिखाना हो हम बीवियों पर दिखाते हैं। जबकि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें फरमाया कि तुम्हारे बेहतर होने की सर्टिफिकेट तुम्हारे बीवी से मिलेगी। कभी जाकर अपनी बीवी से पूछना कि मैं तुम्हारे लिए, मुझे तुम कैसा समझती हो, क्या मैं तुम्हारे लिए बेहतर हूँ। अगर बीवी कहती है कि तुम बेहतर हो, अच्छे हो, तो आप अच्छे हैं, नहीं तो अच्छे नहीं हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही बात बताई। हाज़िर निगरामी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी अय्याम में भी, इंतकाल से कुछ दिन पहले, कुछ महीना पहले, कुछ लम्हे पहले भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीवियों और औरतों के ताल्लुक से खैर की वसीयत फरमाई। आपकी ज़िंदगी का जो आखिरी लफ्ज था, आपकी ज़िंदगी का जो आखिरी लफ्ज था, वो अपने मातहत रहने वालों के ताल्लुक से खैर और उनके साथ उसने सलूक करने का हुक्म दिया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस्तौसु बिन्निसाए खैरा, लोगों औरतों के ताल्लुक से मुझसे खैर की वसीयत कबूल करो। इस्तौसु बिन्निसाए खैरा, बीवियों के ताल्लुक से, औरतों के ताल्लुक से मेरी जानिब से खैर की वसीयत को कबूल करो। मतलब ये है कि अपनी औरतों के साथ, अपनी बीवियों के साथ खैर से रहो, उनके साथ बेहतर सलूक करो। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, फत्तकुल्लाह फिन्निसा, लोगों अपने बीवियों और औरतों के ताल्लुक से अल्लाह से डरते रहा करो। मतलब ये है कि कहीं औरतों के मामला में तुमसे जुल्म ना हो जाए, कहीं तुम अपनी बीवी का दिल ना दुखा देना, कहीं तुम अपनी बीवी को परेशान ना करना, कहीं तुम अपनी बीवी पर जुल्म नहीं ढाना, कहीं तुम बीवी के हकूक को पामाल ना करना। फत्तकुल्लाह फिन्निसा, अल्लाह से डरते रहो बीवी के ताल्लुक से। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, फइन्नकुम अखज़्तुमूहुन्ना बिअमानिल्लाह वास्तहललतुम फुरूजहुन्ना बिकलिमतिल्लाह, कि ये औरतें जो तुम्हारे लिए हलाल हुई हैं, कल तक तुम्हारे लिए हराम थी, आज जो हलाल हुई हैं निकाह के ज़रिए से, अल्लाह के कलिमा के ज़रिए से, अल्लाह के नाम के ज़रिए से तुमने उन्हें हलाल की है, लिहाजा अल्लाह के नाम की लाज रख लेना, अल्लाह के नाम का लिहाज रखना और अल्लाह से डरते रहना। ये सारी बातें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीवियों के ताल्लुक से हुस्न सलूक और अच्छे सलूक के ताल्लुक से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बयान फरमाया। हाज़रीन, ना सिर्फ ये कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीवियों के साथ अच्छा सलूक करने का, उनके साथ हुस्न सलूक का हुक्म दिया करते थे, बल्कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शौहर की हैसियत से भी सबसे बेहतरीन मिसाल पेश की, सबसे उम्दा मिसाल प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेश की। आज एक बीवी से इंसान परेशान हो जाता, उनके हक को अदा नहीं कर सकता, कुर्बान जाओ मेरे नबी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि 11-11 बीवी रहने के बावजूद आपने अपनी अजवाज में से किसी के हकूक में हक तलफी नहीं की। 11-11 बीवियों के हकूक को अदा करना, उनके अंदर अदल करना, बराबरी का ख्याल रखना,
सारे के जज्बात का ख्याल रखना, कमी बेशी होने ना देना, ये कोई मामूली बात नहीं। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस ताल्लुक से हमारे लिए बेहतरीन मिसाल पेश की है कि आप ना सिर्फ सारे के हुकूक को अदा किए, अल्लाहु अकबर, सीरत की किताबें पढ़कर देखिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह शौहर होने की हैसियत से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीवियों के हुकूक अदा करते थे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सारी बीवियों से टूट कर मोहब्बत करते। आपने अपनी जिंदगी में कभी किसी बीवी पर हाथ नहीं उठाया, कोई माय का लाल नहीं बता सकता कि आपने अपनी किसी बीवी पर हाथ उठाया। आज हम किस तरह जुल्म करते हैं, घर से भगा देते हैं, मारते हैं, हर तरह से जुल्म ढाते हैं। नाउज़ बिल्लाह, एक मुसलमान इस तरह कैसे कर सकता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों से टूट कर मोहब्बत करते, और ना सिर्फ एक मोहब्बत करते बल्कि मोहब्बत का इजहार भी करते। कुछ लोग होते हैं अपनी बीवी से बड़ा प्यार करते चाहते हैं मगर खुलकर बीवी के सामने प्यार का इजहार नहीं करते। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्यार भी करते अपनी बीवियों से और प्यार का इजहार भी फरमाते, जबान के जरिए से भी, अमल के जरिए से भी, तआमुल के जरिए से भी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों से इजहार मोहब्बत क्या करते थे। चुनांचे सही बुखारी की रिवायत है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयशा से फरमाया करते थे कि कुंतु लकी अबी ज़रअ लिउम्मे ज़र, मैं तुम्हारे लिए आयशा अबू ज़र की तरह, अबू ज़रअ की तरह हूँ उम्मे ज़रअ के लिए। एक बुखारी के अंदर एक लंबी रिवायत है, 11 औरतें बैठी अपने घरेलू बातें बता रही थी, उनमें से एक औरत थी उम्मे ज़रअ, उन्होंने अपने शौहर के ताल्लुक से बड़ी बातें बताई, मेरे शौहर मुझसे इतना मोहब्बत करते, इस तरह करते, इतना हुकूक अदा करते। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो मिसाल पेश किया और कहा कि मैं उम्मे ज़रअ के लिए अबू ज़रअ जिस तरह टूट कर मोहब्बत करते थे, ऐ आयशा मैं उसी तरह तुम्हारे लिए हूँ। अल्लाह अकबर, माँ आयशा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को समझ गई। उन्होंने भी जवाब दिया और कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मेरे लिए अबू ज़रअ से भी बढ़कर, आप मेरे लिए अबू ज़रअ से भी बढ़कर हैं। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जबान से भी मोहब्बत का इजहार फरमाया करते थे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों को जो नाम से पुकारते उसके अंदर भी मोहब्बत झलकती, प्यार का इजहार होता। माँ आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा को प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयशा नहीं बुलाते, आयश तस्गीर उसे कहा जाता है अरबी जबान में, कायदा के मुताबिक तस्गीर। छोटे बच्चों को प्यार से बुलाते ना, अब्दुल्ला है तो अब्दुल बुलाते हैं, तो उसी तरह प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा को और दीगर अज़वाज को भी प्यार से बुलाया करते थे, आयशा के बदले में या आयश कहा करते थे। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा को ख़ास तौर पर हुमैरा के लक़ब से पुकारते, हालांकि उनका नाम हुमैरा नहीं था मगर हुमैरा के लक़ब से पुकारते थे। ये भी एक मोहब्बत के इजहार का तरीक़ा होता। चुनांचे बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है, कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूलु लि आयशा या आयश, फिर उसी हदीस में है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा से कहा या आयश हाज़ा जिब्राइल युक़रिउकि सलाम, कि देखो जिब्राइल तुम्हें सलाम कहने के लिए आए हैं। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवी को मोहब्बत से, लकब से और बड़ी मोहब्बत के अल्फाज से पुकारते थे, इसमें भी मोहब्बत का इजहार होता है। और उसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मोहब्बत का इजहार इस तरह करते थे, एक शौहर को अपनी बीवी से मोहब्बत करनी चाहिए तो मोहब्बत का इजहार इस तरह करते थे कि एक ही बर्तन में खाना भी खाया करते थे। अल्लाह अकबर, ना सिर्फ कि एक बर्तन में खाना खाते बल्कि माँ आयशा फरमाती हैं कि मैं जिस गोश्त के टुकड़े को उठाकर काटती और जिस जगह अपना होंठ लगाकर काटा करती थी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी गोश्त के टुकड़े को उठाते और उसी जगह अपने दांत से काटते। दूसरा टुकड़ा भी उठाकर खा सकते थे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मगर मोहब्बत का इजहार आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के साथ मोहब्बत का इजहार करना चाहते थे। इसी वजह से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साथ बैठकर खाते भी और इस अंदाज में खाया करते थे कि जहाँ से, जिस जगह से आयशा खाती, जिस जगह से आयशा मुँह लगा कर पीती, उसी जगह से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाते और उसी जगह से पीते। और ना सिर्फ ये, देखिए अल्लाह अकबर, आज अगर हम में से कोई इस तरह कहने लगे, करने लगे तो क्या कहेंगे, जोरू का गुलाम है, सीधा सीधा जोरू का गुलाम है। नाउज़ बिल्ला, ऐसी बातों से, ऐसे जो है अल्फाज से हमको डरना नहीं चाहिए, ऐसे अल्फाज से हमको डरना नहीं चाहिए।
प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अजवाज के गोद में सर रख कर सोया करते। आखिरी वक्त जबकि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह कब्ज होने वाली थी, उस आखिरी वक्त में भी मां आयशा फरमाती हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर मेरे गोद में था। और बस औकात प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अजवाज के गोद में सर रखकर सो जाया करते थे, सो जाया करते थे। हाज़िर गिरामी, सिर्फ यही नहीं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बीवियों से मोहब्बत के मुख्तलिफ अंदाज थे, मुख्तलिफ तरीक़े थे, और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाहिर क्या करते थे, ख़ास तौर पर खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी मोहब्बत करते। आपकी पहली बीवी थी, हालांकि वो बेवा थी, मगर इतनी मोहब्बत करते कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के साथ 25 साल जिंदगी गुजारी, और उन 25 साल की तवील मुद्दत में आपने दूसरी कोई शादी नहीं। खदीजा की जिंदगी में किसी और से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादी नहीं की, ये भी मोहब्बत के इजहार का एक तरीका है। और तो आओ, खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के इंतकाल के बाद भी खदीजा को याद क्या करते थे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनका जिक्र खैर क्या करते थे, और खदीजा के सहेलियों के से भी ताल्लुकात उस्तवार के रखे हुए थे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत खदीजा की जो सहेलियाँ थीं, हजरत खदीजा के घर में जिन जिन औरतों का आना जाना था, जिनसे उनकी दोस्ती थी, उनका भी ख्याल रखते। जब कभी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में कोई जानवर ज़बह होता, बकरा वगैरह ज़बह होता, तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि खदीजा के घर में इसमें से कुछ गोश्त का कुछ हिस्सा भेज दिया करो, कुछ गोश्त भेज दिया करो। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तआला सौकनों में कुछ होता है तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार खदीजा का जिक्र करते, उनके सहेलियों से ताल्लुकात रखे, उनके सहेलियों को गोश्त भेजा करते थे। ये सारी बातें देखकर एक मरतबा हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने एक जुमला जिक्र किया। उन्होंने कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खदीजा एक बूढ़ी औरत थी, उनके बदले में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको कैसी कैसी बीवी अता की, मैं तो बिल्कुल कुंवारी हूँ, जवान हूँ। वो बताना चाहती, तो मतलब होता है ना सौकनों के अंदर, तो एक दूसरे सौकन की बात को उनके उनकी तारीफ को बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो आयशा ने इजहार कर दिया कि वो आप बूढ़ी औरत को इतना याद करते हैं, उनके बदले में आपको अल्लाह ने कैसी बीवी अता की। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज़ हो गए, आपने फरमाया कि ला वल्लाह मा अब्दलनी खैरन मिन्हा آمنت بي إذا كفر الناس وصدقتني إذ كذبني الناس وواستني بمالها إذ حرم الناس ورزقني الله منها الولد دون غيره। عائشہ خبردار, تم خدیجہ کے بارے میں ایسی بات نہ بتانا, اللہ کی قسم اللہ نے اس سے بہتر بیوی مجھے عطا نہیں کیا, اس سے بہتر بیوی مجھے عطا نہیں کیا। जब सारे लोगों ने मुझे झुठलाया था तो खदीजा मुझ पर ईमान लाई थी। सारे लोगों ने कुफ्र किया था, खदीजा मुझ पर ईमान लाई थी। सारे लोगों ने झुठलाया था तो खदीजा ने मेरी तस्दीक की थी, और खदीजा ने अपने माल और मता के जरिए से मेरा ताउन किया था, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खदीजा से ही मुझे सारी औलादें अता की। इस तरह प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीवियों से मोहब्बत के ज़हार उनके इंतकाल के बाद भी क्या करते थे। हाज़िर निगरामी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना सिर्फ ये कि बीवियों से मोहब्बत करते और मोहब्बत के इजहार करते, बल्कि बीवियों के जज्बात का ख्याल रखते। ये बहुत बड़ी चीज़ है दोस्त, ये बहुत बड़ी चीज़ है, उनके जज्बात का ख्याल करना, उनके बातों को भी सुनना, उनकी परेशानियों को देखना। हमारे यहाँ सारे फैसले एक तरफा हुआ करते हैं, मर्द ही फैसला करता है, बस मशवरा करना चाहिए, उनके जज्बात का ख्याल करना चाहिए। कभी हो सकता है कि आप सही हो, मगर उनके जज्बात का ख्याल करते हुए उनकी बातों को सुनकर उसी पर अमल करना चाहिए, उसी पर अमल करना चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी वजह से बस औकात अपने मसरूफ़ ज़िंदगी में वक्त निकाल कर
अजवाज मुतहरात के साथ सैर व तफरी के लिए जाया करते थे। चुनांचे सही बुखारी की रिवायत है कि इदा क्याना كان بالليل مع سارة مع أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها يتحدث कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के वक्त मां आयशा के साथ तफरी के लिए जाया करते थे और आपस में बातें करते हुए जाया करते थे। उसी तरह प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है, मशहूर रिवायत है सैयदा हफ्सा रजी अल्लाह तआला अन्हा के तालुक से कि मस्जिद नबवी में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतिकाफ में थे। हफ्सा रजी अल्लाह तआला अन्हा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए आए, रात का वक्त था, एतिकाफ की हालत में है। जरा गौर करना वहाँ की हालत सिचुएशन को गौर करना, एतिकाफ की हालत में है, हजरत हफ्सा मिलने आई हैं और जब हजरत हफ्सा जा रही हैं मिलकर तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलविदा करने के लिए उनको छोड़ने के लिए मस्जिद के बाहर तक जाते हैं। अल्लाह अकबर। तो अपनी बीवियों का, अपनी बीवियों के जज्बात का ख्याल रखना। और मशहूर रिवायत है, हम जानते हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा से दौड़ का मुसाबका किया, रनिंग रेस किया, इसकी ज़रूरत नहीं थी, मगर बीवियों का ख्याल रखना, उनके जज्बात का ख्याल रखना ये भी हमारे लिए ज़रूरी है। प्यारे नबी सल्लम ने हज़रत आयशा से एक मरतबा दौड़ का मुकाबला किया, माँ आयशा आगे बढ़ गई, जीत गई। कुछ दिनों के बाद और एक बार मुकाबला हुआ तो प्यारे नबी सल्लम आगे बढ़ गई। यहाँ भी देखिए, प्यारे नबी सल्लम आगे बढ़ गए हैं, माँ आयशा पीछे रह गई हैं। यहाँ भी प्यारे नबी सल्लम माँ आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा का दिल रख रहे हैं, उनके उनके दिल रखने की, हारने की वजह से दुखी ना हो जाए। प्यारे नबी सल्लम फरमाते हैं कि आयशा, इससे पहले तुम जीती थी, अब की बार मैं जीता हूँ, मैच ड्रा हो गया। अल्लाह अकबर। इस तरह अपने बीवियों के जज्बात का ख्याल रखना भी हमारे लिए ज़रूरी है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों का किस तरह ख्याल रखा करते थे, आयशा फरमाती हैं। सही बुखारी की रिवायत है कि हबशा के लोग मस्जिद नबवी के दरवाजे के पास करतब दिखाया करते थे, ईद बरात के मौके पर खेल दिखाया करते थे, कुछ मतलब तलवार जनी वगैरह के खेल हुआ करते थे उस ज़माने में, तो कुछ करतब दिखाया करते थे हबशा के लोग, कुछ खेल दिखाया करते थे, और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस खेल को, माँ आयशा को, माँ आयशा वो खेल देखना चाहती थी, तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माँ आयशा के सामने खड़े हो जाते और माँ आयशा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधे पर अपना रुखसार रखकर, अपनी ठुड्डी रखकर खेल देखा करती थी, और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी तरह खड़े रहते, यहाँ तक कि माँ आयशा खुद जो है थक जाती और कहती बस है अल्लाह के रसूल सल्लम, तब तक प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े रहते उनको खेल दिखाने के। ये बहुत ज़रूरी है दोस्तों, अपनी बीवियों का, औरतों के जज्बात का ख्याल रखना ज़रूरी है। शौहर का मतलब ये नहीं कि पुलिस वाला है, शौहर का मतलब ये नहीं कि पुलिस वाला है, जैसा चाहे उनके साथ सलूक करो, ज़िंदगी खुशगवार उसी वक्त हो सकती है, हमारी ज़िंदगी में खुशहाली उसी वक्त आ सकती है, पैसे नहीं दौलत नहीं कोई बात नहीं, खुशहाल ज़िंदगी के लिए पैसे और दौलत की ज़रूरत नहीं है, खुशहाल ज़िंदगी के लिए मोहब्बत और ख़ुशी की ज़रूरत है, और मोहब्बत और ख़ुशी इन्हीं चीज़ों में आती है। कुछ लोग होते हैं कुछ भी नहीं होता मगर बड़ी खुशहाल ज़िंदगी गुजारते हैं, बड़ी मस्त ज़िंदगी गुजारते हैं, ऐसे खुशहाल ज़िंदगी के लिए इन सारी चीज़ों की ज़रूरत है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवियों के नफ्सियात का भी पता लगा लिया करते थे कि आयशा अभी किस हालत में, गुस्से में है या नाराज़ है या राज़ है, उनके नफ्सियात का पता लगाया करते थे। एक बार तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा से कहा, ए आयशा, जब तुम मुझसे खुश होती हो तो मैं पहचान जाता हूँ, जब तुम मुझसे नाराज़ होती हो तो भी मैं पहचान जाता हूँ। आयशा, अल्लाह के रसूल आप कैसे पहचानते? कहे आयशा, जब तुम मुझसे राज़ी होती हो, खुश होती हो और कसम खाती हो तो इस तरह कसम खाती हो, ला वल्लाह रब मुहम्मद, मोहम्मद के रब की कसम, और जब तुम मुझसे नाराज होती हो तो कहती हो रब इब्राहिम, इब्राहिम के रब की कसम, तो मैं समझ जाता हूं कि मेरा नाम नहीं इब्राहिम का नाम ले रही हो, इसका मतलब तुम मुझसे नाराज। छोटी छोटी बातों को भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखते। हजरत आयशा ने कहा, अल्लाह के रसूल, मैंने सिर्फ आपका नाम छोड़ा था, बस कुछ और छोड़ा तो नहीं, आपको तो मैंने छोड़ा नहीं, आपका सिर्फ नाम छोड़ा। तो इस तरह माहौल बनाना चाहिए दोस्तों, घर का माहौल इस तरह बनाना चाहिए कि हमको खुशी मिल सके। हाज़िर ग्रामीण के
پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کا کی مدد اور تعاون بھی کیا کرتے تھے. ایک مرتبہ کا واقعہ ہے, صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ اونٹ پر سوار ہونا چاہتی تھی. ماں صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ ذرا پست قد تھی, تو اونٹ پر سوار ہونا کوئی جو ہے معمولی کام نہیں ہے, ان کے لیے مشکل کام تھا اونٹ پر سوار ہونا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, صحیح بخاری کی روایت ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھٹنے ماں عائشہ کے لیے اپنے گھٹنے زمین پر گاڑ دیا اور کہے صفیہ اس ان گھٹنوں پر تم پاؤں رکھ کے اونٹ پر سوار ہو جاؤ. اور اسی طرح حضرت صفیہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنوں پر پاؤں رکھ کر اونٹ پر سوار ہو. اس طرح بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بیویوں کا تعاون کیا کرتے تھے, مدد کیا کرتے تھے. اور تو اور دوستو, میں آپ کو بتاؤں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنی مصروف ترین زندگی, ایسا نہیں کہ ہمارے جیسے واٹس ایپ کے چیٹ میں لگے رہتے, ایسا تھے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی زندگی کتنی مصروف زندگی تھی. ایک لمحہ کی فرصت نہ ہونے کے باوجود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی گھریلو زندگی کو خوشگوار بنانے کے لیے گھر کا کام کرتے. دوستو کبھی وقت ملے تو فون کو ذرا بند کر کے گھر کا کام کاج کر دیا کرو, دو دو برتن مانجھ دیا کرو, تھوڑا اگر گھر میں کام کبھی زیادہ ہوتا ہے تو جھاڑو لگا دیا کرو, پیاز چھیل دیا کرو. ہم تو پیارے نبی سے بڑے نہیں دوستو, ہمارا درجہ تو پیارے نبی سے بڑے نہیں ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھا گیا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں رہتے تو کیا کرتے. صحیح بخاری کی روایت ہے, عائشہ فرماتی ہے کہ کان یکون فی محنت اہلہ فاذا حضرت الصلاۃ خرج الى الصلاۃ, کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھریلو کام میں رہتے, گھر کا کام کیا کرتے تھے, جوتے سی لیا کرتے تھے, دودھ اپنے ہاتھوں سے دوہ لیا کرتے تھے, اور کتنے کام پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر کا کیا کرتے تھے. نماز کا وقت ہوتا تو سارے کام کاج کو چھوڑ کر نماز کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لپک پڑتے, نماز کے لیے چلے جاتے. مطلب یہ کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے کام میں بھی ہاتھ بٹایا کرتے تھے. یہ کم سے کم سنت سمجھ کر تو کرنا کبھی گھر میں, اگر فرصت کا وقت ہو, فرصت ہو تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری سنت سمجھ کر گھر کے کام میں عورتوں کا ہاتھ بٹانا, یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. حاضرین گرامی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کے خلاف کوئی برا لفظ سننا پسند نہیں کرتے تھے, اپنی بیویوں کے خلاف کوئی نازیبا کلمہ سننا پسند نہیں کرتے تھے. حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بات آ چکی, حضرت صفیہ ہی کے تعلق سے دو روایت ہے. یہاں حضرت صفیہ کے تعلق سے غالباً ماں عائشہ رضی اللہ عنہ نے ان کے تعلق سے کہا, یا رسول اللہ حسبک من صفیہ قصرها, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ صفیہ اتنی گڈی ہے, پست قد ہے, اور پھر آپ ان سے اتنی محبت کرتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ماں عائشہ سے اتنی محبت, ماں عائشہ سے اتنی چاہت کے باوجود ان کو ڈانٹتے ہوئے کہا, عائشہ تمہارا یہ لفظ تم نے جو زبان سے اس کلمہ کو نکالا ہے صفیہ کے خلاف, اگر سمندر کے پانی میں ملا دیا جائے تو سمندر کا سارا پانی گندا ہو جائے. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کا دفاع بھی کیا کرتے تھے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کا دفاع بھی کیا کرتے تھے, اپنی بیویوں کے تعلق سے کوئی ایسا ویسا لفظ سننا پسند نہیں کرتے تھے. اور ایک حدیث بیان کر کے اپنی بات ختم کروں گا انشاءاللہ. حضرت صفیہ کی بات ہے, حضرت صفیہ کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ان کے پاس گئے تو حضرت صفیہ رو رہی تھی, حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا رو رہی تھی. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہوئے, کہا کہ کیوں صفیہ کیوں رو رہی ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ حفصہ نے مجھے کہا کہ تم یہودی کی بیٹی ہو. ہاں حضرت صفیہ یہودی کی بیٹی ہی تھی, ہوئے بن اختب یہودی تھے. تو حالانکہ اس طرح جو ہے غیرت دلانا نہیں چاہیے, آر نہیں دلانا چاہیے, شریعت میں منع ہے. ایک مومن کو نہیں کہنا چاہیے تو کافر کا بیٹا ہے, یہ تو مومن ہے, وہ کافر تھا وہ یہودی تھا, تو ان کا کیا ان کی کیا غلطی ہے. تو حضرت حفصہ نے ان کو کہہ دیا تھا کہ تو یہودی کی بیٹی ہے. تو اسی کو سن کر حضرت صفیہ رو رہی تھی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے, وجہ پوچھی تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صفیہ حفصہ نے مجھے یہودی کی بیٹی کہا. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم نے حفصہ سے کیوں نہیں کہا کہ تم ایک نبی کی بیٹی ہو, نبی کی بھتیجی ہو اور ایک نبی کی بیوی ہو.
तुम एक नबी की बेटी हो, एक नबी की भतीजी हो और एक नबी की बीवी हो। जब तुम्हारे तीन नबियों के साथ तुम्हारा रिश्ता है तो हफ्सा तुमसे बेहतर कैसे हो सकती है? तुमने हफ्सा को क्यों नहीं बताया? मुहद्दिसीन फरमाते हैं नबी की बेटी से मुराद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। यहूदी लोग चूंकि हजरत मूसा को मानते तो मूसा की बेटी, और भतीजी मतलब हजरत हारून की भतीजी, और नबी की बीवी मतलब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी। इस तरह अलगर्ज दोस्तों, पहले नबी सल्लम एक कामयाब शौहर थे। उन्होंने अपनी 11 बीवियों के साथ वो हसन सलूक किया, वो मिसाल कायम की, वो हकूक़ अदा किए। अगर हम भी अपनी ज़िंदगी में प्यारे नबी सल्लम की इन तालीमात को लाएँ तो यकीन जानिए हमारा घर खुशहाल घर होगा, हमारे घर के अंदर खुशी होगी, मोहब्बत की फ़ज़ा होगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है पाक परवरदिगार हम सबको प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को अपने ज़िंदगी में लाने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए। आमीन। आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकुल्लाह खैर।